जिंदगी में कितने भी लोगों के काम आ जाओ, कितने भी लोगों का साथ दे लो, लेकिन जब हमें जरूरत पड़ती है ना, तो हमारे साथ कोई नहीं होता, हमारे काम कोई नहीं आता और हम उस नाव की तरह अकेले रह जाते हैं जो सबको तो पार लगाती है लेकिन खुद नदी में ही रह जाती है।